मैं गारंटी देता हूँ किसी के सामने जमाई लेकर देखो, वो पक्का आपको देखकर जमाई लेगा ही लेगा। लेकिन कभी सोचा है हमें ये जमाई आती ही क्यों है? दरअसल जमाई लेना हमारे दिमाग का तापमान कंट्रोल करने का तरीका है। देखो, हमारा दिमाग एक खास टेम्परेचर पर ही सही से काम करता है, लेकिन जब हम दिन भर काम करते हैं या नींद पूरी नहीं होती तो हमारा दिमाग थक जाता है और गर्म हो जाता है। अब इसे ठंडा करने के लिए हम जमाई लेते हैं। जब हम जमाई लेते हैं तो हमारा जबड़ा खिंचता है, जिससे खून की नलियां दिमाग तक खून पहुंचाती हैं। साथ ही जब हम मुंह से और नाक से हवा खींचते हैं तो वो हवा खून को ठंडा कर देती है और ये ठंडा खून दिमाग को जाकर ठंडा कर देता है।